आज तो चुड़ैल इसको जिंदा चबा जाएगी, क्योंकि इसने चुड़ैल के बच्चे को चुरा लिया है और इन अंडों में छिपा दिया है। तो चलो सबसे पहले इस हरे वाले अंडे को तोड़कर देखते हैं इसके अंदर चुड़ैल का बेटा है या नहीं। अरे दोस्तों, इसके अंदर तो यह लड़की है, चुड़ैल का बेटा तो इसमें नहीं है। चलो अब इस पीले वाले अंडे को तोड़कर देखते हैं, हो सकता है इसी के अंदर चुड़ैल का बेटा हो। अरे दोस्तों, इसमें तो ये डॉक्टर वाली मैडम है और इसमें भी चुड़ैल का बेटा नहीं है। अब यह सफेद रंग का अंडा बचा है, अगर इसमें भी चुड़ैल का बेटा नहीं मिला तो चुड़ैल इसे जिंदा चबा जाएगी। इसमें चुड़ैल का बेटा मिलेगा या नहीं, उसको देखने से पहले रुक जा बेटा, मुझे पता है तुम्हारे मोबाइल में मैजिक नहीं हो रहा है। मैजिक करने के लिए सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब करना है। अरे दोस्तों, इस अंडे में तो चुड़ैल का बेटा मिल गया।